सो हेलो गाइस, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हो तो गए सब बड़े होंगे, मस्त होंगे, जगह होंगे। तो गाइस अभी मान देखा मैंने डाटा, तो इसलिए आवाज़ कम आ रही है। तो गाइस अभी बताऊँ आप लोगों को, मैं आ गया हूँ गाइस नैनवा, और सुबह का आया हूँ गाइस। अभी टाइम हो गया, आपको बताऊँ मैं, अभी 1:19 हो गई है गाइस। मेरे को अनुभव भी नहीं था कि 1:19 हो जाएगी, पर हो चुकी है गाइस। और देख लो अपनी बाइक खड़ी है आज गाइस, ये मोगरे की है, माला है। तो घर पे पड़ी हुई थी तो मैंने आज लगा दी है गाइस, यूनिक सी लगने के लिए थोड़ी बहुत, तो इसलिए लगाई है गाइस। और ये देख लो गाइस, बाइक में और ज़्यादा कमी नहीं लग रही है मेरे को ज़्यादा, पर ना जाने क्यों गाइस इसके अंदर एक समस्या आ रही है आज। ज़्यादा कुछ तो आ नहीं रही है मतलब गाइस, पर एक समस्या लग रही है मेरे को अभी फ़िलहाल इसके अंदर। वो है गाइस टाइमिंग चेन के अंदर आवाज़ आना। अब नहीं, क्या पता मेरे को क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, इतना कुछ पता नहीं चल पा रहा है मेरे को। आवाज़ क्यों आ रही है क्यों नहीं आ रही है, पर इसमें टाइमिंग चेन में आवाज़ आ रही है अभी इसमें। और अभी आप लोगों को दिखाता हूँ मैं, देखना आप लोगों को बताने क्या आ रही है नहीं आ रही है। अभी इसकी आवाज़ सुनाता हूँ मैं। ये देख लो न्यूट्रल है गाइस, अब मैं चल दबाता हूँ सिला। ये बताओ गाइस आ रही है या नहीं आ रही। तो हल्की हल्की सी आ रही है, ज़्यादा तो नहीं आ रही है गाइस। तो अभी तो मैं जा रहा हूँ गाइस घर, तो मिलते हैं आप लोग कैसे आ गई। तो अभी फ़िलहाल आ गया हूँ मैं घर, नैनवा जाकर आ गया था गाइस। और नैनवा से वापस आने के बाद अभी घर पर छोड़ छुड़ाएगा, और अभी बाइक यहीं पर खड़ी कर दी थी मैंने, क्योंकि वापस मेरे को नैनवा जाना था। तो यहीं पर खड़ी है और अभी जा रहे हैं हम नैनवा। ये देख लो गाइस, बहुत प्यारी सी लग रही है बाइक यहाँ पर अपनी, देख लो मस्त लग रही है ना गाइस। तो अभी जा रहा हूँ मैं नैनवा वापस से। अभी देखते हैं क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं। तो अभी फिलहाल चलते हैं नैनवा। और गैस मोबाइल भी ज़्यादा हीट हो रहा है, गर्म हो रहा है मतलब बहुत ज़्यादा। तो इसमें भी वीडियो ज़्यादा रिकॉर्ड हो ही नहीं पाती है, गर्म हो जाता है तो बीच के बाद भी बंद हो जाता है बात। तो ये देखो इस घर से निकल चुके हैं अभी फ़िलहाल हम, और अभी जा रहा हूँ मैं नैनवा। और बाइक में पेट्रोल नहीं है बिल्कुल भी गाइस, और 350 रुपये गाइस, 360 रुपये। मैं अभी गया था गाँव के अंदर, तो वहाँ पर देकर आ गया इसकी गैस क्या अपने जो सरसों थी वो बीज गिलाया था, तो 350 रुपये हो रहे थे, तो वो देकर आया हूँ। और अभी जा रहा हूँ फिलहाल मैं, देख लो पेट्रोल भी नहीं है बाइक में। तो चलते हैं नैनवा और मिलते हैं आप लोग से आगे। यार धूप हो रही है बहुत ज़्यादा, हीटर की तरफ कर रहे हैं। तो गाइस आज सूत्रों के हिसाब से पता चल रहा है कि आज 3 रुपये और बढ़ गई पेट्रोल। ये पेट्रोल पंप नैनवा, यहाँ पर गाइस 3 रुपये बढ़ गए हैं आज फ़िलहाल अभी। अब नहीं लगता है कि अभी बढ़े हैं या पहले बढ़ चुके हैं, मेरे को नहीं लगता। बढ़ चुके हैं पेट्रोल पंप पे, और अभी पेट्रोल करवा लिया है हमने बाइक के अंदर। देख लो भाई इसकी उम्र क्या लग रही है, पेट्रोल गिराया भी 1 मिनट नहीं हुआ है इस बाइक में, और वापस से ऐसे करने को लग गए हैं पेट्रोल की। और सब जा रहे लोग पेट्रोल हराल भी हो जाएगा। तो गाइस अभी पेट्रोल भरवा कर लाए हैं हम, और इसकी बहन को ना इसकी को आज फिर अभी गाइस 3 रुपये बढ़ गए हैं। अभी टाइम 3 बजे, अभी 4 बजे हम 1 घंटे पहले आते तो 3 रुपये कम लगते अपने 1 लीटर में, अभी 3 रुपये ज़्यादा लगे। तो पैसे बढ़ते ही जा रहे गए। इसकी बहन को नमन, इसकी रुकने का नाम नहीं ले रहे पैसा। सरकार क्या पता क्या करना चाह रही है इसकी माँ की, पेट्रोल में बढ़ाई जा रही है। पूरा कचरा गाइस पेट्रोल में ही निकलेगा। देख लो गाइस अभी शाम का टाइम होने वाला है, 4 साढ़े 4 होने वाला है गाइस।
गाइस 5 बजने वाले हैं, अभी धूप पड़ रही है बहुत ज़्यादा। 5 बजने वाले हैं, ट्रक आ रहा है, ट्रक इनकी बहन को नमन, ट्रक आ रही है। तो गाइस अभी हो चुका है शाम का टाइम और मैं आ गया था गाइस म्यांमार से और अभी हूँ घर। और अभी गाइस मैंने ये टैंकर खाली किया था हमारा, देख लो ये गाइस टैंकर ये खाली किया था, अभी भर रहा है वापिस, ये चला रही है हमने और अभी भरा जा रहा है इसको वापिस, इसकी बेस पीछे पड़ जाता भी गाइस। और देख लो शाम का टाइम हो गया अभी, और ये खाली करा था पहले पूरा मोटर से छोटी से, उसके बाद अभी साफ सफाई कर कर और अभी वापस भर रहा हूँ। पूरा वैसे आए जब तक लगाऊँ 1-1.5 घंटा होगा भाई आए हुए, जब कल लगे हुए हैं तो फिर अब जाकर दोबारा और अब भर गए हैं वापस। देख लो मैं पूरा गंदा हो गया था, उसके बाद नहा लिया दोबारा नहाने के बाद गई, नहाने के बाद गई दोबारा से कपड़े वपड़े चेंज किए, फिर मोटर नहीं चली गई, मोटर फिर चलाने गए, काफ़ी मशक्क़त है, कोई बात ये काम हो पाया गाइस, ऐसी बात है। अभी गाइस शाम का टाइम है, अभी 7 के ऊपर हो गया टाइम, अभी गाइस 7:30 हो रही है और मोटर भी नहीं चल रही थी, ना जाने क्यों हो गया था। इसको भी देखूँगा अभी चलाकर, तो मिलते हैं आप लोगों से ऐसे ही आए।